बेट जी राम राम। अरे हजारी राम राम। बोला जी ना हूँ आयो तू तो सुना के हाल चाल है तेरा के बात ही की आनो है आज बता दिखानी। बेट जी मेरे बचपन से खांसी की प्रॉब्लम है। हाँ देखो पूरा दिन ही मन तो खांसी आवे, कोई तासीर ही बैठेड़ी है। जो बेट जी कोई दवाई बढ़िया दो देखो मेरी गेल छोड़ दिया, मैं बूढ़ो दो पर आ गेल कौन छोड़ी है। देखो थे कोई गेल छुटाओ कोई बढ़िया दवाई देकर मन। अरे यार तो बहुत छोटी सी बात है, तने 7 दिन का पुड़िया बना कर दूँ बे, तू प्रेस ले ली एकदम ठीक हो जैसी। हाँ तो गेल छुटाई जो पुड़िया थे बढ़िया का बेट जी। हाँ ले अभी दूँ तने। गेल छूट गया तो मैं भी सुखी हुआ पड़ा। अरे ले ये 7 दिन का पुड़िया है ये ले ली फिर ठीक है। ठीक है तो मैं 7 दिन बाद में परसों आऊँ घर कर लेकर। बेट जी राम राम। अरे राम राम, क्या दवाई को की फायदो होगे। अरे बेट जी यार के दवाई दो मेरे तो पासिंग में को लिया मन तो आकाशी दिया ही आवे। कोई दवाई दो तो कोई बढ़िया दो देखो क्यों गेल छूटे। अरे डट डट शांति रख, मेरे कन दवाइयों को भंडार है। अब देख तन दूसरी दवाई दूं, रामबाण दवा है बाहर देख अब गाड़ ठीक हो हैं सरसी चिंता ना कर तू देख अभी दूं। हाँ दो बेट जी दो। ए ले 5 दिन की। हाँ ए और लेकर देख लिया। अरे बेट जी की दवाई चोखी दे छो ये चक्कर कटवा जो कि मार तो आड़े ही कोनी ये ही बैठा हो गया रे क्या अब क्या उर्दी जी काशी मार तो कोनी गई मार तो ज्यादा आने लगी है और कोई बढ़िया खासा जो दवाई देखो मारी जेल छुटाओ इसे। अब तो इन्हें जमाल को टोई देनो पड़सी। अरे ले आ रामबाण दवाई है, इससे बढ़िया कोई दवाई को नहीं एकदम ठीक हो जैसी। अच्छा हाँ चलो लेकर देख कहाँ ही लेकर देख ले ठीक है। बेट जी अब का दवाई खतरनाक दही है ये ना कोई दियो। अब कितनी खांसी ने रोकू दुनिया ही खांसी ने रोक रखी है। खांसी ले पजामा ने सामो अब खांसी ले तो पजामो भरी। अरे बेट जी के दवाई दे है के कब का नौकरी हो मेरे खांसी ले तो पजामो भरी से। अरे मन्ने एक बात बता, तेरी खांसी रुकी कौन रुकी। बेट जी ए थोड़े हाथ है अब दवाई तो थारी रहन दो और मन मेरी खांसी पछी दे दो देखो कदे पजामो तो कोनी भरी जाएगी। अरे अब तने के खांसी पछी देनी है। हाँ पछी दे दो थे। अरे ले आ दवाई जाता ही ले ली एकदम पाछो भी।